अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अंदील और आपको वेलकम करता हूँ मेरे YouTube चैनल अंदील ऑफिशियल पर। तो दोस्तों, आज हम जिस वीडियो पर बात करेंगे वो ये है कि एक ये चाइना की LCD जो होती है उसकी अगर आवाज़ ना आ रही हो, अगर स्पीकर बिल्कुल ओके हों लेकिन फिर भी आवाज़ का मसला आ रहा हो, तो इसमें ये साउंड IC होता है। ये आप इसका नंबर नोट करें ज़रा, CD1517, ये इसका नंबर है। ये इसका साउंड वाला IC है इस LCD के कार्ड का। इसके ज़रिए ये आवाज़ बनती है। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं, ये हमारा इधर से जल गया था। ये एक साइड से आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये हमने इसका उतार लिया है। अब इसकी जगह हम ये नया लगाएंगे। ये भी सेम नंबर है। मेरे पास एक पुराना कार्ड पड़ा हुआ था, उसके अंदर से ये उतारा है। नंबर तकरीबन सेम ही होते हैं और ये 12 वोल्ट पर वर्किंग करते हैं। तो अब देखते हैं कि ये चेक किस तरह होगा। आपने ये निशान इस तरफ रख लेना है अपनी लेफ़्ट साइड पर, और 1 2 3 4 5 6 7, ये जो पिन नंबर 7 है, इधर आपके 12 वोल्ट ही जाने चाहिए अगर इसमें ये लगा हो। मतलब इस 7 नंबर पिन पे आपके 12 वोल्ट आने चाहिए इस नंबर पे। अगर तो 12 वोल्ट आ रहे हैं तो फिर इस बोर्ड में पीछे से कोई मसला नहीं, क्योंकि इसने 12 वोल्ट पर चढ़ना है। इसको 12 वोल्ट मिलेंगे, फिर आगे से ये साउंड बनाएगा। तो फिर आगे से ये स्पीकरों वाला जैक है, इसके ज़रिए आवाज़ बाहर निकलेगी इसकी। और इस IC को अगर चेक करना हो किट के अंदर ही, तो ये वाला पॉइंट है और एक ये वाला पॉइंट है। इन दोनों में से आप किसी एक पॉइंट को भी अगर टच करेंगे तो ग्राम निकलेगी स्पीकर में से। अगर तो ग्राम निकले फिर ये IC बिल्कुल ओके है, और अगर ग्राम ना निकले तो फिर IC में मसला है। सबसे पहले आप अपने स्पीकर चेक कर लें कि स्पीकर ठीक है या ख़राब है, उसके बाद आप ये चेक कर सकते हैं। अगर इन दोनों पॉइंटों पर ग्राम बिल्कुल ना आ रही हो तो फिर आप IC चेंज करें, इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।